खुद को सामने लाओ। मैं जंगलों में खो गया था। मैंने चिमनी से धुआं निकलते देखा। मुझे कैसे पता चलेगा कि तुम कोई पागल कातिल नहीं हो? क्या मैं आपको एक पागल कातिल दिखता हूँ? हाँ, तुम दिखते हो। क्या करोगे अगर तुम्हें पता चले कि मैं बहुत खतरनाक हूँ? यहाँ तक कि भगवान भी मुझसे नफरत करते हैं। कॉफी पियोगे? मेरे दादाजी ने मुझे कहा था इन जंगलों में बहुत सावधान रहना चाहिए। उन्होंने मुझे बताया था कि ये खूबसूरत है लेकिन खतरनाक भी हो सकता है। वो इस बारे में सही थे। यहाँ हर तरह की मौत और खूबसूरती मौजूद है। तुम आखिर हो कौन? अब आखिर है कौन? यही से कहानी असल में दिलचस्प होने लगती